पहले मैं आपको एक बार इसकी साउंड सुना देता हूँ कि किस तरह की आवाज़ निकाल रहा है। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल में, जिसका नाम है लिव लव राइट, और मैं हूँ आपका होस्ट अंकुश। तो गाइस, मैंने आपको जो एक आवाज़ सुनाई, ये मोस्टली सभी रॉयल एनफील्ड के जो ऑनर्स हैं वो फेस करते हैं। तो इसमें दिक्कत क्या आती है कि जो हमारा ये जो शॉकर का जो एक कवर होता है, तो हमें लगता है कि प्रॉब्लम बहुत बड़ी है जो साउंड आ रही। तो हम मोस्टली सर्विस सेंटर पहुंच जाते हैं कि हम जब ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं या सडन ब्रेक लगा रहे हैं या बाइक को रोक रहे हैं, तो हमारे फ्रंट शॉकर से कुछ साउंड आ रही है। तो उसकी जो मेन प्रॉब्लम होती है वो होती है ये जो शॉकर का कवर है, ये अपनी जगह से हट जाता है और उसके इन साइडों में जो है गैप हो जाता है। तो एक साइड से क्या होता है कि वो शॉकर के साथ टच हो जाता है और दूसरी तरफ जो गैप है वो बहुत बढ़ जाता है। इसलिए जब हम ब्रेक लगाते हैं और जो स्लीव नीचे होती है, तो इस वजह से मेटल टू मेटल टकराने की वो साउंड आती है। आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि हम किस तरह से इसको ठीक कर सकते हैं और हम कैसे उस साउंड को बंद कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, अभी आप देख सकते हैं ये जो हमारा पेपर है, मैं इस तरह से आपको समझाता हूँ। ये देखिए, ये अंदर यहाँ से घुस रहा है और ये सारा आगे सरक रहा है, लेकिन जैसे हम इस तरफ को आते हैं तो ये देखिए यहाँ पे आके ये फंस गया, जो यहाँ से आगे नहीं जा रहा है। ये देखिए, ये इससे आगे नहीं जा रहा, बहुत मुश्किल से जा रहा है, जिसकी वजह से इसका क्या मतलब है कि जो हमारी स्लीव है वो नीचे शॉकर से टच कर रही है। तो अब हम इस स्लीव का जो नट है उसको खोलेंगे और ये जो गैप है इसको मेंटेन करके वापस इसको टाइट कर देंगे, ताकि ये जो स्लीव और शॉकर का आपस में जो गैप है बना रहे और ये आपस में टच ना हो। गाइस, इसके लिए हमें ये 13 नंबर का स्पैनर चाहिए होगा। तो ये देख सकते हैं जो हमारा ये इंडिकेटर वाला जो बोल्ट रहता है, जिस पे हमारा इंडिकेटर फिक्स होता है, आपको इसे लूज़ करना है थोड़ा। तो चलिए मैं एक बार इसको लूज़ कर लेता हूँ। तो इसके लिए गाइस, आपको जो ये पहले इंडिकेटर का आप देख सकते हैं जो नट है, ये खोल के इंडिकेटर को अलग करना है। ये देख सकते हैं हमारा इंडिकेटर अलग हो चुका है और इसके पीछे जो आपको ये बोल्ट दिख रहा है, अब इसको आपको खोलना है। इसके लिए नंबर लगेगा 12 नंबर। ये है 12 नंबर चाबी और इसको खोलेंगे हम 12 नंबर की चाबी के साथ। बस इसको आपको लूज़ करना है थोड़ा। ये हो गया लूज़ और अब आपको मेन काम दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए हमने इसको पीछे से लूज़ कर लिया है और ये अब यहाँ से लूज़ हो गया है, ये यहाँ से हिल रहा है। इसको आप अपने हिसाब से गैप मेंटेन करके अब आप चारों तरफ अपना गैप मेंटेन कर दीजिए। इस तरह देखिए, ये अब अच्छे से हर तरफ घूम रहा है। ये देखिए, जो पहले यहाँ पे फंस रहा था। अब इसको यहाँ रख दीजिए और अब इस पॉइंट पे हम जो वो स्क्रू था उसको टाइट कर देंगे। ये देखिए, अब इसको अच्छे से टाइट कर दीजिए। ये हो चुका है टाइट और अब मैं आपको यहाँ पे इसको पेपर को डाल के दिखा रहा हूँ। ये देखिए, जो पहले फंस रहा था अब ये बिल्कुल अच्छे से पूरा घूम रहा है। ये देखिए। तो चलिए अब मैं इंडिकेटर को फिक्स करके आपको बाइक को स्टैंड से उतार के वापस सुनाता हूँ कि अब वो साउंड आ रही है कि नहीं आ रही है। तो
हमने अपना इंडिकेटर फिक्स कर लिया है, तो चलिए अब टेस्ट करते हैं कि वो साउंड गई कि नहीं गई। तो ये देख सकते हैं साउंड बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो गाइस देखा आपने हमने किस तरह से अपना जो ये साउंड की प्रॉब्लम थी उसको ठीक करा है। तो बहुत इजीली आप इस तरह घर में अपने आप से जो ये स्लीव और शॉकर का जो आपस में जो घिसना होता है, जो घिसते हैं आपस में, उसको खुद से ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चन है इसके रिगार्डिंग, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम का जो हैंडल है वो यहाँ स्क्रीन पे आ रहा होगा, तो वहाँ पे जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।